सर्दी जुकाम वैसे तो आम सी बीमारी है, पर अगर इसका इलाज सही तरीके से और सही समय पर ना किया जाए तो यह रोग खतरनाक रूप भी ले सकता है। जुकाम अपने साथ और भी कई प्रकार की परेशानियों का कारण बन सकता है, जैसे कि बलगम, सिर दर्द और बदन दर्द। सर्दी के मौसम में जुकाम और भी भयंकर हो जाता है, इसलिए हमें इस बीमारी का इलाज समय रहते ही कर लेना चाहिए, ताकि हम इससे होने वाले नुकसान से बच सके। तो क्यों होता है ये कॉमन कोल्ड? इम्यून कापासी रोग प्रतिरोधक शक्ति का कमी होता है। क्लाइमेटिकल चेंज, पॉल्यूशन, ये सब उसका कारण है। और अफेक्टेड सिंबल में आएगा पहला नाखून से पानी, सीजिंग, गले में जलन, ये सब। और क्रोनिक आ गया 2-3 महीना कंटिन्यू करने से फिर ये सिर में दर्द होते होते ट्यूमर होता है 2-3 साल के बाद। गले में भी ट्यूमर होता है। और ये क्यों होता है ना, बैक्टीरिया वायरस से होता है। राइनो, एडिनो और किरिनो 3 टाइप का वायरस होते हैं। ये एयर से आके गले में, नोज में, ये सब रहते हैं और होस्ट बनाते हैं वहाँ पे। किसको होता है ना, इम्यून कवच जिसका इलाज रहता है उसको। सर्दी जुकाम नाक से शुरू होता है और धीरे धीरे इसका प्रभाव पूरे शरीर पर पड़ने लगता है। सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने में आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय अधिक फायदेमंद होते हैं। कॉमन कोल्ड को प्रिवेंट करने के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंस है डेली रूटीन ऑफ लाइफ को ठीक करना। जैसा टाइम में खाना खाना, संतुलित आहार लेना, और एक है कॉमन चीज़ गर्म पानी पीना। चाय भी पी के इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक भी कर सकते हैं। तो चाय में काला जीरा डाल दें, गुड़, काला मिर्ची, अजवाइन, तुलसी का पत्ता, ये काढ़ा पीने से भी क्रोनिक से क्रोनिक ठीक होता है बीमारी। और ठीक करना का प्रोसेस में इसको पहले पेट साफ कराना पड़ता है। कैस्टर ऑयल, हल्दी, काला मिर्ची, अजवाइन, गर्म पानी या दूध के साथ। उसके बाद इम्यून का से बढ़ाने के लिए चाय, काढ़ा, गोमूत्र भी लिया जा सकता है उसमें। और डेली रूटीन ऑफ लाइफ को ठीक करने से परमानेंट ठीक होता है। गले में खराश की परेशानी है और आपकी नाक बंद हो जाए तो एक गिलास गर्म पानी लेकर उससे चुटकी भर नमक मिलाएं और गरारे करें। इससे गले की खराश की शिकायत दूर होगी और ये नुस्खा कीटाणुओं को शरीर में दोबारा आने की संभावनाओं को भी कम करता है। हल्दी का सेवन जुकाम के उपाय करने में बहुत असरदार है। सर्दी जुकाम होने पर हल्दी वाला दूध पिएं, इससे गले की कफ दूर होती है और जुकाम से आराम मिलता है। हल्दी का एक छोटा टुकड़ा जलाकर उसका धुआं लेने से नाक का बहना बंद हो जाता है और जुकाम से जल्दी राहत मिलेगी।